आपके पास पोको M4 M3 M2 या फिर कोई और फ़ोन है तो उसके अंदर कैमरा टाइमर कैसे बंद कर सकते हैं, कैमरा साउंड कैसे बंद कर सकते हैं। तो उसको करने के लिए कैमरा पे जाएंगे। अब आपको कोई भी फ़ोटो लेते हो तो यहाँ पे आपका कुछ इस तरह से फ़ोटो की जब भी क्लिक होती है तो यहाँ पे आपका क्लिक क्लिक का साउंड आता है। तो उसको बंद करने के लिए सिंपली आपको करना क्या है, इस पे जाएंगे तो अब आपका टाइमर होता है जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। ये आप मान के चलो अगर आपका सेट है और जब भी आपके फ़ोटो लोगे तब ऑटोमेटिकली आपका टाइमर चालू हो जाता है। तो यहाँ से जाके आप डायरेक्टली टाइमर को भी बंद कर लेंगे। यहाँ पे आपको जाना है, ऑफ़ कर देना। अब रही बात साउंड की, तो इस पर आप टैप करेंगे तो अगर आपको मान के चलो अगर आपको साउंड चेंज करना है तो उस कंडीशन में आप इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से आता है। साउंड पे जाएंगे तो यहाँ से आप साउंड जो भी चेंज करना होगा कर लेंगे। बाकी अगर बिल्कुल साउंड ही बंद करना है तो उस कंडीशन में आपको करना क्या है, अब आपको दिख जाएगा शटर साउंड, इसको आपको जाके बंद कर देना। तो जैसे ही बंद करेंगे आप कोई भी फ़ोटो लेंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे कोई भी साउंड नहीं आ रहा। तो कुछ इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।